झोला छाप डॉक्टर क्या होता है मैं बताता हूँ। एक बार एक पेशेंट एक झोला छाप डॉक्टर के यहाँ गया। बोला डॉक्टर साहब मुझे बहुत खांसी है। डॉक्टर ने दवाई दी और लेके चले गया। बाद में कंपाउंडर ने पूछा उससे कि डॉक्टर साहब आपने तो उसको जुलाब की गोली दे दी जबकि उसको तो खांसी थी। डॉक्टर बोला उसको खांसी थी ना, अब खांसने से पहले 100 बार सोचेगा।